दिख रहा होगा ये नदी है, गंगा नदी है। कितना फ्लो है वो आपको मेरी वीडियो में शॉर्ट्स में मैं दिखा दूँगी, तो आपको सब पता चल जाएगा कितना फ्लो है। लेकिन बहुत सुंदर लगता है यहाँ पे आने में। ये पानी की आवाज़ है, इतनी सुंदर लगती है, इतनी सुंदर लगती है, ऐसा लगता है किसी मतलब शहर से बहुत दूर आ गए हैं, और सुनने में भी बहुत अच्छा लगता है।